हेलो फ्रेंड्स, आज है हम 99 इंटरप्राइजेस के स्टोर पर और हम आज बात करेंगे नए मॉडल 125 सीसी एटीवी की। कहीं स्टार्ट करके दिखाओ। लाइटें ऑन करना। ये देखिए एलईडी लाइट्स, automatic with front gear and reverse gear only, like this. Front gear, reverse gear. 4 liters tank capacity. Shockers, light, tail light. New model with speed print. मीटर दिखाओ रंजीत, एक बार चला के। पहले आगे ले लो। जाओ पीछे चले जाओ, पीछे और पीछे आ जाओ, आगे आओ, सीधे आना। फुल पावर, एवरेज माइलेज इज 35 to 40 kilometers per liter petrol and speed comes up to 80 to 90 kilometers per hour. Thank you friends.